दोस्तों वीडियो पूरा देखना। इस वीडियो से आपको पता लगेगा लव मैरिज और अरेंज मैरिज में क्या फर्क है, और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में अपना राय जरूर देना। और मेरे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि इस तरह का वीडियो सबसे पहले बार आपको देखने को मिले। और इस तरह का प्यार करने वाले वीडियो सबको दे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।